हाँ जी सर, आपको क्या क्या तकलीफ है? सर मुझे बाइक से गिर गया था मैं। जी। तो पैर में और बैक में स्टिफनेस रहता था। मूवमेंट करने में, सुबह उठने में बहुत दर्द रहता था। जी। तो इसीलिए फिर मैंने ये ट्रीटमेंट के बारे में सुना, तब आपको अप्रोच किया। जी सर, चलो हम आपकी पहली थेरेपी करते हैं, फिर देखते हैं कैसा रहता है। ओके सर। ठीक है। वन साइड टर्न हो जाइए सर। थोड़ा आगे आ जाइए। Body huge. Turn your side. लो छोड़िए। वन साइड टर्न होके बैठ जाइए सर। टर्न। आराम से। लो छोड़िए। एक पैर इधर करके बैठेंगे। ऐसा। हाथ गर्दन के पीछे रखें। बैठ जाइए। दोनों पैर उधर कर लें। हाथ गर्दन के पीछे रखें। मेरे ऊपर बैठ जाए। एल्बो थोड़ी आगे सामने देखा सर। ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट। सर खड़े हो जाइए। हाँ जी सर, अभी आपको ट्रीटमेंट के बाद कैसा लग रहा है? आप नोट करें, चेक करें कैसा कैसा कहाँ कहाँ आराम आया है। जैसे आपने ट्रीटमेंट करी और थोड़ा बोन से अलाइनमेंट किया, तो जिससे मुझे बहुत रिलीफ लग रहा है। जो स्टिफनेस थी वो कम है। मूवमेंट करने में जो भारीनेस था, चलने में ये, जी। वो थोड़ा फ्री हुआ है, जिससे कि
ये ट्रीटमेंट सबने लेनी चाहिए। जी जी, ओके सर।